स्टार मोदी का स्टैंड फैन। इसमें जो प्रॉब्लम था आप सुन ही चुके होंगे कि कितना ज्यादा साउंड कर रहा है। तो ऐसे प्रॉब्लम में तो इसका बैरिंग भी खराब हो सकता है और शाफ्ट भी कटा हो सकता है। तो इसको इजीली रिपेयरिंग करने के लिए आप खोल के और बैरिंग को चेक कर सकते हैं क्या इसका बैरिंग खराब है, और उसके साथ ही साथ उसको शाफ्ट को भी देखेंगे कि कहीं शाफ्ट तो भी नहीं कटा हुआ है जिसकी वजह से वो इतना ज्यादा साउंड कर रहा है। एक बार और देखेंगे।